देखिए ना ये तस्वीर, फ्रिज बन गया है कश्मीर। अभी अभी कस्टमर का कॉल आया, उसने वीडियो भेजा। उसका फ्रिज में इतना ना दबा के बर्फ़ जमा है, कस्टमर का बदल गया है तकदीर। तो जैसे ही हम यहाँ से नहा धो के निकलते हैं, निकलने के बाद सारा सामान टूल्स लेके बड़ा सुहाना सफ़र में निकलते हैं और धीरे धीरे कस्टमर के पास पहुँच जाते हैं। अब कस्टमर भैया बोलता है फ्रिज को बाद में पहले हमारे एसी को सर्विस कर दो, बहुत बिजली खा रहा है और ठंडा हवा नहीं दे रहा है। तो मैंने भी बोल दिया कि जब ठंड से ना भरे आपके मन को तो याद कीजिएगा एक बार सुमन को, बिल्कुल ठंडा लगेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा।